हाँ जी, इंतज़ार ख़त्म, हाज़िर है कुल्लुस उस्मान या गाज़ी उस्मान सीज़न 7 का धमाका। मुझे अंदर आने की बिल्कुल भी इजाज़त नहीं थी, ये मैं आपको पहले बता रहा हूँ, और ये रिस्ट्रिक्टेड एरिया है। लेकिन मुझे 392 मैसेज आए हुए थे जिसमें हर बंदा यही मैसेज कर रहा है कि उनको सीज़न 7 का सेट देखना है कि सेट में क्या हो रहा है और कौन बना रहा है, और सीज़न 7 आ रहा है या नहीं आ रहा। सबसे पहले ये बता दूँ कि सीज़न 7 आ रहा है डेफिनेटली, और ये इसका सेट है और बहुत बड़ा रिस्क लेके मैं अंदर आया हूँ। यहाँ नो एंट्री का साइन ऑलरेडी लगा हुआ था, लेकिन क्यों आया हूँ आप लोगों के लिए, क्योंकि मैं भी पिंडी बॉय हूँ और रिस्क लेने की हमें आदत है। लेकिन ये है कि इस रिस्क के बाद सब्सक्राइब करना तो बनता है ना बॉस। माशाल्लाह। ये सेट के मैं दूसरे हिस्से में आ गया हूँ। ऐसा लगता है कि बिल्कुल माहौल ही बदल गया है। तो ये था मेरा आज का सफ़र उस्मान और अर्तुगरल के ड्रामा सेट का।